नमस्कार साथियों, प्लास्टिक पर्यावरण बचाओ। प्यारे साथियों, प्लास्टिक का करो तुम बहिष्कार, जहरीले रसायनों का है ये भंडार। गुहार अब प्रकृति ने लगाई है, दे रही मानवता की दुहाई है। तापमान पृथ्वी का बढ़ रहा, संतुलन ऋतुओं का बिगड़ रहा। मिलकर हम पर्यावरण बचाएं, चलो आज कुछ उपाय बताएं। दो दो कचरा पात्र आप घर में लाएं, सूखा गीला पृथक कराएं। वस्तुएं प्लास्टिक की जो बेकार हो जाएं, लगाएं तिकड़म, कैसे दोबारा काम में लाएं। रिसाइकिल करें, रिसाइकिल कीजिए उनको। छिलकों से सब्जियों के खाद बनाएं, आंगन और बगिया अपनी महकाएं। जब भी आप बाजार को जाएं, थैला कपड़े का ना भूल जाएं। और प्लास्टिक की थैलियां, प्लास्टिक की थैलियों की कर लें कतरन, भर दें बिस्लरी बोतलों में, दूर हो उलझन। सारा प्लास्टिक कचरा हो जाए गायब, करें तैयार प्लास्टिक ईंट आपका अजब। तो प्लास्टिक की ईंटें बनाइए आप उस कचरे से और उसको यूज कीजिए। इन ईंटों को संस्थाओं में पहुंचाना है, प्लास्टिक से सड़क और दीवारें बनाना है। देखें, प्लास्टिक कचरा ना हो कहीं भरा, समुद्र का किनारा हो हरा भरा। आओ उठाएं सब मिलकर जिम्मेदारी, पर्यावरण बचाने की अब बारी हमारी। पर्यावरण बचाने की अब बारी हमारी। और साथियों, हम सब कभी कभी, हम हमेशा खुश रहना चाहते हैं। कभी कोई ऐसी परिस्थिति आ जाती है कि हमें लगने लगता है कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है। कुछ पल के लिए हमारा मूड खराब हो जाता है, कुछ मन में विचार आने लगते हैं। ऐसे ही कुछ पलों में मैंने लिखा था, एक कुछ भावों को लिखा था और उस कविता का शीर्षक मैंने दिया है दिल की बात। मुझे विश्वास है कि जब आप इस छोटी सी कविता को सुनेंगे तो आप भी इससे रिलेट जरूर करेंगे। तो प्रस्तुत करती हूँ कविता दिल की बात। दोस्तों, कभी कभी सोचती हूँ, दिल को अपने टटोलती हूँ। जाने अनजाने गर दिल किसी का मैंने कभी दुखाया है, सच तो ये है उन्होंने भी खूब मुझे रुलाया है। कर दूंगी आज सबका हिसाब बराबर, जाओ किया माफ, जाओ किया सबको माफ, रहो खुश बिरादर। अब न रहा कोई गिला किसी से, है स्वीकार सब जो मिला जीवन से। सोचती हूँ क्यों हम दुनिया में आते, फसलें प्रेम नफरत, प्रेम और नफरत की उगाते। बोया है जो वही बदले में पाते, जान गई हूँ ये कड़वा सच। नहीं दोष कुछ किसी का, सब हमारे कर्मों के खाते, सब हमारे कर्मों के खाते। पिता मेरा फरिश्ता, जब कभी जिंदगी में हमारी, जब कभी जिंदगी में हमारी गम के बादल छाते हैं, जाने कहां से मदद को फरिश्ते चले आते हैं। कभी कभी होती हैं कुछ अदृश्य आत्माएं, कभी कभी होती हैं ये कुछ अदृश्य आत्माएं, समेट लेती खुद में ही हमारी सब की सब बलाएं। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि हमारी लाइफ में कम से कम 5 एंजल होते हैं, जिनको पैदा होते ही हमें ईश्वर हमारे भलाई के लिए, हमारे प्रोटेक्शन के लिए भेजता है। जी हाँ, वो हमें दिखाई नहीं देते मगर वो हैं, वो हमारे लिए हमेशा होते हैं और हमें हर मुसीबत से बचा कर रखते हैं। तो उनके बारे में सुनिए। कभी कभी ले लेते हैं ये रूप रंग तरह तरह के, बनके माँ बहन दोस्त तो कभी राहगीर रहा के। छुपा लेते हैं हमको ये अपने प्राणों के अंदर, सुखा कर मिटा देते हमारे कष्टों के समंदर। प्यारे दोस्तों, प्यारे मित्रों, खोलो अपने मन की आंखें, झांको भीतर, पूछो दिल से कौन है, कौन है वो तुम्हारा फरिश्ता, सबसे प्यारा सा एक रिश्ता। सोचो सोचो कौन है वो जो तुम्हारी जिंदगी में तुम्हारी हर बला को अपने सर पर ले लेता है।
हर बला को टाला जिसने, हर मुश्किल से निकाला जिसने, कह दो शुक्रिया दिल से उनको, बाहों में भर लो तुम उनको। बनाया ईश्वर ने जब घर संसार, सूरज चांद और बनाया इंसान, तभी पहले ही गढ़ दिया वो फरिश्ता, रह सके महफूज हमारी जान, ताकि रह सके महफूज हमारी जान। तो मेरे प्यारे दोस्तों, भूल ना जाना, याद तुम रखना भूल ना जाना, चेतना के दिल की ये बात, तुम सब हो मेरे फरिश्ते, तुम सब हो मेरे फरिश्ते, मेरे सखा गुरु और मात, मेरे सखा गुरु और मात। जैसे हजारों सितारों में चांद हो आप, लाखों फूलों में गुलाब हो आप, लफ्जों में मुमकिन नहीं, लफ्जों में मुमकिन नहीं, फिर भी कहती हूँ मेरे लिए फरिश्ते हो आप, मेरे लिए फरिश्ते हो आप। और अंत में एक बात जरूर आपसे एक संदेश लेकर आई हूँ, चाहे दुख आए चाहे सुख आए, दुख और सुख तो आएंगे और जाएंगे, मगर आप आज मुझसे ये वादा करिए कि आप हमेशा मुस्कुराते रहेंगे और उम्मीद का दामन कभी नहीं छोड़ेंगे। मुझे आप सबसे अभी इसी वक्त ये प्रॉमिस चाहिए, उम्मीद कभी ना छोड़िएगा। और इसी बात को दर्शाती है मेरी अगली कविता उम्मीद। उम्मीद पर ही दुनिया है कायम, उम्मीद पर ही दुनिया है कायम, जीवन है कभी खुशी तो कभी है गम, क्यों हम भला मुसीबतों से डरें, क्यों ही खुशियों का पीछा करें, होगा जो पल हमारा दौड़ा चला आएगा, क्या लेकर आए क्या छूट जाएगा, जीवन तो है सुख और दुख की छांव, वक्त पर ही होती सुबह जितने फैलाओ पांव। तो दोस्तों याद रखिएगा, उम्मीद से ही खुशियां, उम्मीद से ही विकास, उम्मीद से खिल उठे ये जहां, मत हो रही तू उदास, मत हो रही तू उदास। तो चलो आ जाओ सारे, मुस्कुराओ और खुशियां फैलाओ, नाचो गाओ उत्सव मनाओ, चलो मुस्कुराओ। मैं चाहती हूँ कि आप सब इसी वक्त जैसे भी हैं जहां भी हैं मुस्कुराएं और मुस्कुराते हुए अपनी एक सेल्फी लें और इस मोमेंट को एज ए मेमोरी अपने पास रखें, इसे याद रखें। आप मुस्कुराइए और सेल्फी लीजिए ना प्लीज मेरे लिए। थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक यू। चलो मुस्कुराओ और भूलो हर गम, उम्मीद पर ही दुनिया है कायम, उम्मीद पर ही दुनिया है कायम। तो साथियों अब आप और क्या सुनना चाहेंगे, क्या मैं आपको कुछ कविताएं और सुनाऊं? तो चलिए मैं आपको ले चलती हूं कि जब मैंने अपना इंट्रोस्पेक्शन किया, जब मैंने अपने दिल के भीतर झांका, तो मुझे क्या क्या मिला। कुछ बातें जो मैंने अपने आप से की हैं, जिसे मैं अपने भीतर का रावण इस नाम से बुलाती हूँ। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि मेरे भीतर क्या क्या छुपा हुआ है। प्रस्तुत है मेरी अगली कविता, मेरे भीतर का रावण। दोस्तों त्योहार तो मैं सारे जोर शोर से मनाती हूँ, घर को अपने बड़े प्यार से सजाती हूँ। आया है, आने ही वाला है, समझो आने वाला है दशहरे का त्योहार, बुराई पर विजय पाने का है वार। आज जब खुद को भीतर से टटोलती हूँ, एक एक कर परतें सारी खोलती हूँ, सोचती हूँ क्या शेष नहीं है कोई बुराई, क्या सब पर विजय पताका मैंने है फहराई। नहीं ऐसा नहीं है, अब तो खुद से खुद को ही हराना है, दुर्विचारों दुर्विकारों से मुक्ति पाना है, नहीं सहूंगी अन्याय बस ये ही ठाना है, और ना किसी के दिल को दुख पहुंचाना है। मेरे अंदर छुपा बैठा है दुर्गुणों का रावण, हरा कर छुड़ाना है मुझको अपना दामन। मोह वासना लोभ तृष्णा और क्रोध, कर दूंगी राख जलाकर करूंगी विरोध, दशहरा मुझे मनाना है। दशहरा जब आएगा तो मैं कैसे मनाऊंगी दशहरा, दशहरा मुझे मनाना है, धर्म युग लाना है, हिंसा को हटा अहिंसा को जगाना है, सत्य को मुझे अब हर हाल में पाना है, एक नया दशहरा जो मनाना है, एक नया दशहरा जो मनाना है। और दोस्तों
जाते जाते बस इतना याद रखिएगा, जिंदगी की शाम कब ढल जाए पता नहीं, जिंदगी की शाम कब ढल जाए पता नहीं, चलो एक मकाम तक जिंदगी का काफिला पहुंचाते हैं। माना कि राह सफर आसान नहीं होता, माना कि राह सफर आसान नहीं होता, फिर भी कोशिशें कर आसमान को नाप आते हैं। फिर दोबारा जिंदगी मिले ना मिले, इसी जिंदगी के हर पल को बेहतर बनाते हैं, इसी जिंदगी के हर पल को बेहतर बनाते हैं, बेहतर बनाते हैं। तो दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा, स्वस्थ रहिएगा, मस्त रहिएगा, खुश रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा, दोबारा फिर मिलेंगे। शुक्रिया, बाय बाय, गुड नाइट, नमस्कार।